एक समय की बात है। एक व्यापारी के पास एक सुंदर और बुद्धिमान तोता था। वह तोता न केवल मीठी वाणी बोलता था, बल्कि बहुत चतुर भी था। व्यापारी अपने तोते को बहुत प्यार करता था और उसे एक सुंदर पिंजरे में रखता था। एक दिन व्यापारी व्यापार के सिलसिले में जंगल जाने लगा। जाते समय उसने अपने तोते से पूछा, तुम्हें जंगल से कुछ चाहिए? तोते ने कहा, अगर तुम वहां मेरे अन्य तोते भाइयों से मिलो तो उन्हें मेरा सलाम कहना और पूछना कि वे आजाद कैसे हैं, जबकि मैं पिंजरे में कैद हूं। व्यापारी ने जंगल में जाकर तोते का संदेश उसके भाइयों को सुना दिया। व्यापारी को यह देखकर बहुत दुख हुआ। जब व्यापारी वापस लौटा और अपने पालतू तोते को यह घटना सुनाई, तो वह भी अचानक गिरकर बेहोश हो गया। व्यापारी घबरा गया और उसे पिंजरे से बाहर निकाल दिया। लेकिन जैसे ही तोता बाहर आया, वह उड़कर एक पेड़ की डाल पर जा बैठा। तोते ने कहा, मेरे भाइयों ने मुझे आजादी का तरीका सिखाया, मुझे मरने का नाटक करना था ताकि तुम मुझे पिंजरे से बाहर निकाल दो। यह कहकर तोता खुशी खुशी जंगल में उड़ गया। शिक्षा: इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि बुद्धिमानी और सही योजना से किसी भी समस्या का हल निकाला जा सकता है।